I'll not recommend you to get any chemical treatment done. My last pro tip would be all because of gym. No complaints although. Why am I looking like a cockroach? So before washing, just comb your hair. Entire length. This one, ये almost finish ही हो गया है. So hi everyone, welcome or welcome back to my channel. Welcome back to another video. So this video is about hair care routine. मैं basically I'll show you all the products that I use for my hair. So जो भी चीज़ें मुझे पता है हेयर केयर से रिलेटेड वो सब मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो में. And this video is going to be about how I curl my hair, how I protect my hair, how I wash my hair. Also, I just came back from the gym, so I'll be washing my hair. So I'll show you the process of washing my hair. After that, I'll be showing the products and reviewing them according to my personal experience. जो भी मुझे best knowledge होगी, मैं आप सभी को जो भी tips हैं, जो भी हम mistakes करते हैं बाल धोते वक्त, वो मैं आप सभी को बताऊंगी. तो without further ado, let's jump into the video. So yeah. So primarily I'll be sharing you my pre-shower routine in which I oil my hair, I exfoliate my scalp. Basically I prepare my hair for shower. So in this I use this silicone tool for massaging. Also this wooden comb. So these tools are used for the better absorption. और जो भी आप products put करोगे वो अच्छे से आपके scalp में absorb हो जाए. Basically इन tools से आपको आप अपने scalp को activate करते हो. I use argan oil for the ends of my hair, this one, and rosemary oil for the entire length, this one. ये almost finish ही हो गया है. And hair mask मैं weekly once या twice apply करती हूँ. It is from Plum. So this is basically for chemically treated hair. Also, if I talk about the chemical treatments, जो भी मेरे वालों पे हुए हैं, तो मैंने दो बार keratin और एक बार nanoplast कराया था. And if you ask me कि you should go for it or not, so I'll say a big no. See, I'll tell you why. देखो, अगर आपने अपने hairs को एक बार chemically treat कर दिया, तो आपके hairs periodically again वो chemical, वो nourishment, वो मांगना शुरू कर देते हैं. Also बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है और इतना कोई बेनिफिट है नहीं. सो आई टेल यू टू प्रोवाइड नरिशमेंट नेचुरली. इफ यू आर स्टाइलिंग योर हेयर, इफ यू आर कर्लिंग और जस्ट ब्लो ड्राइंग योर हेयर, डोंट फॉरगेट टू अप्लाई हीट प्रोटेक्टिंग. फॉर दैट मैटर आई यूज दिस पी ब्लेंड हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे. सो इट्स डूइंग ग्रेट जॉब. एंड वॉट एल्स वी आर लेफ्ट विथ. सो यार, दीज वर ऑल द प्रोडक्ट्स दैट आई यूज फॉर माई हेयर. So before washing, just comb your hair. I use this paddle comb. मेरे बाल अभी इतने ऑयली, आई गेस तीन दिन पहले ही मैंने वॉश किए थे. ऑल बिकॉज ऑफ जिम. नो कंप्लेन्स ऑल दो. सो एक्सफोलिएशन के लिए आई विल टेक अ कॉटन पैड. आई विल पुट सम टोनर इन इट. तो ऑयलिंग से पहले ऑयल को थोड़ा ल्यूकवार्म कर लेना, बहुत ज्यादा गर्म मत करना. सो योर स्कैल्प विल थैंक यू लेटर. हमारा गरम गरम तेल आ गया है. Onto the fingers. Why am I looking like a cockroach? So with the help of wooden comb, जस्ट नेक एंड स्कैल्प. ऑल
also it feels heavenly on your this part of neck. It's so relaxing. So we are done with oiling. So you can secure your hair, do a ponytail or a bun like me. And if I talk about oil, कितनी देर तक scalp पे रहना चाहिए, बालों में रहना चाहिए, तो oil 2 घंटे से ज़्यादा try कि आपके बालों में ना रहे. I heard somewhere कि it damages your hair in long run. So we'll wait till 2 hours. It's basically 8:30 currently. We'll wash our hair by 10. So till then I'll talk to you. So if I talk about keratin, तो पहली बार का जो keratin था, I felt like कि ये तो बहुत अच्छा treatment है and I will get it redone in certain period of time. तो पहला वाला जो keratin था, that I got done by Javed Habib and second वाला by Geetanjali, I guess. Yeah. मैंने अपने बाल अभी तक color इसी डर से नहीं किए थे कि मेरे बाल damage हो जाएंगे, but केमिकल ट्रीटमेंट्स के थ्रू भी मेरे बाल डैमेज हो चुके हैं बहुत ज़्यादा. और नैनोप्लास्ट में बेसिकली दे प्रोवाइड नरिशमेंट एक्सटर्नली टू योर हेयर, वो भी कुछ ज़्यादा ऐसा खास ट्रीटमेंट नहीं था. ऑल टुगेदर इट वॉज नॉट अ गुड एक्सपीरियंस, सो आई नॉट रिकमेंड यू टू गेट एनी केमिकल ट्रीटमेंट डन. अभी आई टॉक अबाउट सम मिस्टेक्स जो हम बाल वॉश करते टाइम करते हैं. तो आपको शैम्पू को डायरेक्टली अपने स्कैल्प पे अप्लाई नहीं करना है, उसको पहले वाटर में डायल्यूट कर लेना है. लाइक If we talk about, you have to take 1/4 shampoo into the water and mix it and pour it into your scalp and hair. फिर आपको वो massage करना into your hair. Also, you can use this silicone tool in your shower. जब आप बाल धो रहे होंगे, don't apply shampoo and rub it into your ends. It will damage your ends. So what you have to do is, you have to just massage ताकि आपका वो foam leather हो जाए. फिर आप उससे ही अपने बालों को नीचे तक उस foam से थोड़ा सा rinse कर सकते हैं. That's all. एंड सी, हेयर फॉल नॉर्मल होता है. लाइक अगर आपके बाल टूट रहे हैं तो इट्स नॉर्मल. वॉट यू हैव टू डू इज, आपको बालों की ग्रोथ पे फोकस करना है रेदर देन बालों के हेयर फॉल पे. यू विल फाइंड बहुत सारे शैम्पूज, बहुत सारी सीरम्स दैट क्लेम्स कि आपका हेयर फॉल रुक जाएगा, ये सब. सो आई गेस दे आर नॉट ऑल वर्थ इट. तो बेटर यू फोकस ऑन द ग्रोथ ऑफ योर हेयर रेदर देन अवॉइडिंग द हेयर फॉल. एंड be gentle when you are combing your hair, drying your hair, straightening your hair. As what I personally do is, as soon as I wash my hair, I dry my hair through towel. I avoid hair dryer many times, but kabhi kabhi itni urgency mein, itni jaldbazi mein, you have to use it. So you can use it on applying heat protecting spray. So I primarily dry my hair through towel. Then I dry my hair through air. मतलब अगर आप घर पे हैं, you don't have to go anywhere, you are not in urgency, तो आप बालों को बस ऐसे ही air में सूखने दीजिए या फिर sunlight is the best option. Also मैंने personally experience किया है कि जब आप sunlight में अपने बाल dry करते हैं तो आपके naturally straight हो जाते हैं. So this is the plus point of drying your hair in sunlight. तो वी आर बैक और अभी आई जस्ट टुक अ शावर और मैंने अभी हेड वॉश किया है. तो मैं आपको हेयर वॉश की थोड़ी बातें बता दूं कि मैं 2 बार शैम्पू से बालों को धोती हूँ. तो आई वॉश माई हेयर ट्वाइस, फिर डैम्प हेयर पे कंडीशनर लगा के 3 से 5 मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, फिर उसको वॉश कर लेती हूँ. वो पहले मैं लिवॉन सीरम यूज़ करती थी, बट वो मुझे इतना कुछ फ्रिज कंट्रोल में इफेक्टिव नहीं लगा. तो अभी मैं ये यूज़ कर रही हूँ और इसको आई गेस मेरा अभी सेकेंड वीक है, तो ये अच्छा खासा काम करता है. और इसकी फ्रेग्रेंस, तो रोजमेरी सीरम मैं लगाती हूँ अपने स्कैल्प पे आफ्टर वॉश, और एंड्स पे आई यूज़ लॉरियल वाला ये वाला सीरम, और बाकी जो बच जाता है थोड़ा बहुत इधर भी. और या फॉर दैट मैटर लव ब्यूटी एंड प्लैनेट के मैं शैम्पू कंडीशनर यूज़ करती हूँ. और ये मेरी सेकेंड बॉटल है, ये भी ख़त्म होने वाली है. सो या सो विल टेक द रोजमेरी सीरम इन ड्रॉपर. My last pro tip would be
टू हैव अ गुड डाइट. तो अगर आप अंदर से अपने बालों को इतना नरिश कर लोगे तो आपको बाहर से थोड़ी केयर देने की कम ज़रूरत पड़ेगी. तो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. और मैं भी आपको अपने बालों की कंडीशन दिखा दूंगी. हाउ इज़ माय हेयर कंडीशन, हाउ इज़ माय फ्रिज आफ्टर वॉशिंग एंड आफ्टर ऑल दिस. आई मर्ज दैट क्लिप हेयर. सो दैट्स ऑल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड डू लाइक शेयर इफ यू लाइक द वीडियो. बाय.